नमस्ते, मैं सिटी पॉइंट कंप्यूटर कराड़। ये आरवेस का जो एसएलडी है, मैंने एसटेक कंप्यूटर होलसेल में परचेस किया था और ये अभी रिप्लेसमेंट के लिए लेके आया है मैं एसटेक कंप्यूटर में। तो उन्होंने मुझे जगह पे रिप्लेसमेंट दिया, थैंक यू। और ऐसा ही रिप्लेसमेंट पॉलिसी रहेगा तो ही डीलर लोग परचेस करेंगे। ओके, थैंक यू।